नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल साइड चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है सनी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके स्मार्टफोन में वॉल्यूम में साउंड नहीं आ रहा, अगर वॉल्यूम में मतलब आवाज़ फ़ोन करने में या कॉल करने में आवाज़ सुनाई नहीं आ रहा, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे सेटिंग्स आपको फ़ोन में इनेबल करनी है, जिसके बाद आपके फ़ोन में जो साउंड की प्रॉब्लम है वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को प्लीज़ एंड तक ध्यान से देखना। और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उन सब की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलती रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है फ़ोन की मेन स्क्रीन में, और यहाँ पे आने के बाद आपको सेटिंग वाले ऑप्शन में आना है। और सेटिंग वाले ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आओगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, मैं आपको दिखा देता हूँ, साउंड वाला, साउंड्स एंड वाइब्रेशन। आपको इसमें क्लिक कर लेना है, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद आपके अगर आपके फ़ोन में कोई साउंड तेज नहीं आ रहा, मतलब कोई ऑडियो वीडियो आप सुन रहे हो, वॉल्यूम तेज नहीं आ रहा, तो उसको यहाँ से वॉल्यूम को कर दीजिए फुल, ठीक है। दूसरा, यहाँ पे जो अगर रिंग वॉल्यूम मतलब जैसे किसी की कॉल आती है, आपको आवाज़ नहीं सुनाई आता, फ़ोन जेब में पड़ा है, तो उस केसेस में क्या होता है, रिंग वॉल्यूम को फुल कर दो। तो इससे क्या होगा कि आपके जो फ़ोन की जो रिंग साउंड है वो काफ़ी तेज बजने लगेगा, ठीक है, जैसे इस तरीके से। तीसरा, अलार्म वॉल्यूम, जैसा आपने अलार्म लगा रखा है और अलार्म में आवाज़ नहीं आ रहा, तो अलार्म वॉल्यूम को भी आप फुल कर सकते हो। जिसका फ़ायदा होगा क्या कि जब भी आप अलार्म लगाओगे तो आपको जब अलार्म का टाइम आएगा तो अलार्म वॉइस आपको तेज़ी से सुनाई देगा, ठीक है। तो ये सेटिंग आपको हमेशा चेक कर लेनी है कि यहाँ पे कोई आपका कम तो नहीं है। इतना करने के बाद थोड़ा सा ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए आना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ, एक और ऑप्शन मिलेगा आपको साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट्स में, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। इसमें क्लिक करने के बाद जो सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देगा ऑडियो सुपर रेजोल्यूशन, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। और इसमें क्लिक करने के बाद ऑडियो सुपर रेजोल्यूशन को आपको इनेबल कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे पहले से इनेबल किया हुआ है। दूसरा यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपका लिसनिंग एक्सपीरियंस कस्टमाइजेशन, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। और इसमें क्लिक करने के बाद ईयरफोन अडॉप्शन में आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कोई भी ऑप्शन में आपको इनेबल नहीं करना है, यहाँ से आ जाना बैक, और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आ जाना आपको बैक। एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा सुपर ऑडियो का, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे स्मार्ट वाले जो ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करके रख लेना है, क्योंकि स्मार्ट में होता क्या है कि अपने आप से जो साउंड क्वालिटी है वो अपने हिसाब से मतलब अप एंड डाउन होता रहेगा। इसके बाद लास्ट ऑप्शन मिलता है ऑडियो डायरेक्ट, आपको इसमें क्लिक कर लेना है। और इसमें क्लिक करने का यहाँ पे सिर्फ ब्लूटूथ में ही सपोर्ट करेगा, उसको आपको कुछ नहीं करना, ठीक है। इतना करने के बाद अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको कोई भी और ऑप्शन नहीं मिलता है वॉल्यूम को सेटिंग करने के लिए, ठीक है। इतना करने के बाद अब होगा क्या कि जब भी आपके फ़ोन में किसी कॉल आएगी तो वॉल्यूम आपको अच्छे से सुनाई देगा। अगर आप अलार्म लगाते हो तो अलार्म में भी आपको आवाज़ सही से सुनाई देगा, ठीक है। नोटिफिकेशन अगर वॉल्यूम आती है तब भी उसमें आपको नोटिफिकेशन टोन अच्छे से सुनाई देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने एंड्रॉइड स्मार्टफोन में अगर साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो इस तरीके से आप उसे सॉल्व कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।